हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ आप अपने घर में केमिकल फ्री बिल्कुल नेचुरल होममेड कंडीशनर कैसे बना सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ आप अपना होममेड कंडीशनर को घर में बिल्कुल नेचुरल प्रोडक्ट से कैसे बना सकते हैं, उसको अपने बालों में आपको उसको अप्लाई कैसे करना है और उसके बेनिफिट्स आपके बालों के लिए किस तरीके के हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कंडीशनर आपको अपने घर में बनाना कैसे है। कंडीशनर बनाने के लिए सिर्फ दो छोटे से स्टेप्स हैं और बहुत थोड़ा सा सामान आपको इसके लिए लेना है। चलिए मैं आपको बताती हूँ सबसे पहली चीज आपको क्या लेना है। सबसे पहली चीज आपको लेना है कुक्ड राइस, पका हुआ चावल लेना है। और उसके बाद आपको लेना है एलोवेरा जेल। अगर आप एलोवेरा जेल प्लांट का लेते हैं, जैसे कि मैं अपना कंडीशनर बनाने के लिए प्लांट का एलोवेरा जेल लेती हूँ, आप चाहें तो एलोवेरा जेल पतंजलि का या कोई और भी एलोवेरा जेल अगर आप यूज करते हैं तो वो एलोवेरा जेल आप इस रेमेडी के लिए ले सकते हैं। उसके बाद आपको लेना है 2 से 3 विटामिन ई का कैप्सूल और जो भी ऑयल आपको सूट करता है वो ऑयल आप इसमें ले सकते हैं। और मैं अगर सजेस्ट करूंगी तो मैं कोकोनट ऑयल यूज करती हूँ इस रेमेडी के लिए। आपको लेना है हाफ स्पून कोकोनट ऑयल। मैं आपको बताती हूँ इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले आपको लेना है एक बॉल। उस बॉल में आपको 4 से 5 चम्मच राइस ऐड करना है। आप पुराना बचा हुआ राइस भी ले सकते हैं या अगर फ्रेश कुक्ड हो तो भी वो राइस आप यूज कर सकते हैं। और इसके बाद इसमें ऐड करना है एलोवेरा जेल। एलोवेरा जेल या तो आप प्लांट का लीजिए और एलोवेरा जेल आपको लेना है 2 से 3 चम्मच लेना है। तीसरी चीज आपको लेना है विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई का कैप्सूल 2 से 3 आपको लेना है। विटामिन ई का कैप्सूल हमारे हेयर फॉल को बहुत ही ज्यादा रोकता है और बहुत ही हेल्पफुल होता है हमारे बालों के लिए। जो हेयर फॉल के लिए विटामिन ई का कैप्सूल बहुत ही हेल्दी होता है। अगर आपने अभी तक एक्सपीरियंस किया है, आप मेरा होममेड शैम्पू ट्राई कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और मुझे कमेंट पे जरूर बताइएगा कि आपको होममेड शैम्पू का रिजल्ट कैसा लगा। इसके बाद आपको लेना है चौथी चीज, कोई भी ऑयल। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप इसको बना कैसे सकते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, मिक्सी ग्राइंडर के जार में आपको राइस ऐड करना है और एलोवेरा जेल ऐड करना है। एलोवेरा जेल ऐड करने के बाद आप इसमें ऑयल भी हाफ स्पून ऐड कर सकते हैं। क्वांटिटी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। उसी क्वांटिटी, ये क्वांटिटी जो मैं आपको बता रही हूँ, मेरे बालों में ये क्वांटिटी एक बार में अप्लाई होता है कंडीशनर। अगर आप अपने बालों के लिए यूज करना चाहते हैं तो आप क्वांटिटी अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। जितना मास्क आप यूज करते हैं उस हिसाब से आप उसको चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये क्वांटिटी में इसको मिक्सी ग्राइंड कर देना है। अच्छे से पीसने के बाद स्मूथ पेस्ट में आपको विटामिन ई का कैप्सूल मिलाना है और ये क्रीम आपका इस तरीके से बिल्कुल रेडी टू अप्लाई है। अब मैं आपको बताती हूँ आप इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहली चीज आपको अपने बालों का एक सेक्शन लेना है। बालों के सेक्शन में आपको इस तरीके से इसको ऐसे करके पूरे लेंथ में अप्लाई करना है। और पूरे लेंथ में इसको अप्लाई करने के बाद जब आप पूरे बाल में अप्लाई कर देंगे तब आपको इसको 5 से 10 मिनट मैक्सिमम छोड़ना है। ये कंडीशनर आप पहले हेयर वॉश नॉर्मल करें। नॉर्मल हेयर वॉश करने के बाद जैसे नॉर्मल कंडीशनर आप लगाते हैं उसी कंडीशनर की तरह आपको ये कंडीशनर 5 से 10 मिनट के बाद आप इसको वॉश कर सकते हैं। नॉर्मल पानी से आपको इसको वॉश करना है। वॉश करने के बाद आप देखेंगे आपको इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि आपके बाल बिल्कुल स्मूथ हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे। जब आप अपने बाल को टच करोगे तो आपके बाल एक बहुत ज्यादा सिल्की से लगेंगे। राइस शाइन को बहुत ज्यादा मेंटेन करता है तो आप देखोगे कि आपको शाइन भी बहुत ज्यादा दिखेगा। आप मेरा बिफोर और आफ्टर रिजल्ट देख सकते हैं। पहले मेरे बाल इतने ज्यादा ड्राई थे और वॉश करने के बाद मेरे बाल ऐसे, जब मैं कंडीशनर अप्लाई करती हूँ तो इतने सिल्की एंड शाइनी हो जाते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ये कंडीशनर अपने घर पे बनाइए और इसको अप्लाई करिए। इसका रिजल्ट मेरे कमेंट पे जरूर बताइएगा। जाने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। थैंक यू। कंडीशनर